एक आदमी को अपने घर के अटारी में एक पुराना रेडियो मिलता है। वो रेडियो ऑन करता है, लेकिन उसमें से सिर्फ अजीब सी खड़खड़ाहट की आवाज आती है। अचानक रेडियो से एक आवाज आती है, मुझे यहाँ से निकालो। वो घबराकर रेडियो बंद कर देता है, लेकिन आवाज फिर भी कमरे में गूंजती रहती है। जब वो धीरे से पीछे मुड़ता है, तो देखता है कि रेडियो के पीछे एक डरावना साया खड़ा उसे घूर रहा है।